ठाण्यातील घोटबंदर येथे वाहतूक कोंडी आणि खड्ड्यांमुळे नागरिक हैराण झाले असताना मंगळवारी सकाळी पुन्हा एकदा नागला बंदर भागात नागरिकांनी एकत्र जमून आंदोलन केलंय आंदोलकांनी काही वेळासाठी रस्ता अडवण्याचा प्रयत्न केला जोपर्यंत न्याय मिळत नाही तोपर्यंत आंदोलन सुरू राहील अशी भूमिका आंदोलकांनी घेतली देखिए हमने ट्रैफिक जाम नहीं किया है हमने सिर्फ कुछ मिनटों के लिए किया था क्योंकि बिना हल्ला किए ना आवाज पहुंचती नहीं है ना क्योंकि साल भर से हम रस्ते पर उतर रहे हैं हमारा ऐसा कोई डिपार्टमेंट नहीं है थाने का जिसके लिए हमने काम नहीं किया है हम साल भर से फ्री काम कर रहे हैं मेरा जो जॉब था मैं जॉब छोड़ के आज इस काम में लगी हूँ हमारी पूरी टीम अपना ऑफिस के बाद इस काम में रख है जब ट्रैफिक बस के हम रोड पे उतरते हैं हमने नए नए कैंपेन किए हैं ट्रैफिक पुलिस हो चाहे कॉरपोरेशन के लोग हैं हमने सबको मदद की है सबूत के तौर पे आप किसी से भी बात कर लीजिए और ये सुनिश्चित कर लीजिए कि हमने काम किया है कि नहीं हमें ये मजबूरी में किया है सिर्फ मैसेज पहुंचाने के लिए क्योंकि अगर जब ओ एस जी तक ये मैसेज पहुंच गया था मैंने पूरे मीडिया पब्लिक में ये इंफॉर्मेशन दे दी थी कि हम क्या चाहते हैं तो वैसे ही कॉल आ जाना चाहिए था और यहाँ पर पहुँच के इसे पहले ही सॉर्ट आउट कर देना चाहिए नौबत लाई गई है हम नहीं लाए मजबूर किया गया है अब वो भी हमने पाँच मिनट के लिए किया था सिर्फ मैसेज पहुँचा देंगे तो सभी की जवाबदारी है और जवाबदारी मिनिस्ट्री को लेनी पड़ेगी कि हर डिपार्टमेंट अपना काम तरीके से करे इसके लिए रोज बताने की जरूरत नहीं है क्योंकि अगर आप सालों से इस प्रोजेक्ट को बनाते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि कौन सा आप कोई सा भी बोर्ड कहीं भी लगा रहे हैं कुछ भी टूटा जा रहा है रस्ते मिटे जा रहे हैं स्पीड ब्रेकर नहीं है लाइट गिरी जा रही है कुछ भी चल रहा है आपको हर जगह यही स्थिति है आज स्प्लेंडर प्रे, कॉपरेटिव हाउसिंग सोसायटी चेयरमैन मी शासनाला विनंती करतो की या रस्त्याची सुधारणा घोडबंदर रोडची सुधारणा झाली पाहिजे कारण या रोडवर अनेक डॉक्टर राहतात आणि मेन सिटी सिटीमध्ये हॉस्पिटल आहेत इमर्जन्सी असल्यानंतर ते पेशंट त्या ठिकाणी इमर्जन्सीमध्ये मरून जातात तरी डॉक्टर त्या ठिकाणी शकत एक एक तास राहतो तर याकडे शासनाने लक्ष द्यावं आणि सापडतो आमच्या मागण्या या शांतीपूर्ण आम्ही प्रोटेस्ट करतो त्या पूर्ण कराव्यात अन्यथा यापेक्षा उग्र आंदोलन करण्यात येईल